एणिकी प्रेस्क्रिप्शन देखाइले मिलिबा कप सिरप बिक्री को नहीं कठोर होती सरकार। ड्रग्स नियम 1945 रे संशोधन आने को सरकार प्रस्ताव आगत कर नियमर शेड्यूल रे के रु कप सिरप को प्रत्याहार करने को स्वास्थ्य मंत्रालय प्रस्ताव देछि। नुआ बिल को सरकार ड्रग्स नियम 2025 भाव उपस्थापन करेंगे। विज्ञप्ति प्रकाश पाइबा दिनठू ताहा कार्यकारी हेबो। ड्रग्स नियम 1945 शेड्यूल्ड के क्रमांक संख्या 13 अधीन एंट्री संख्या 7 रु सिरप शब्द को हटाजिब। ए नियम लागू होगा पर औषध दुकान काउंटर गुड़िक आउ अबाधे कप सिरप बिक्री हो पार ना। तमिलनाडुर कंपनी श्रीशैन फार्मास्यूटिकल उत्पादन करथिबा कप सिरप कोल्ड ड्रिंक सेवन करने पर राजस्थान और महाराष्ट्र में बहु शिशुंकर मृत्यु होगा और अनेकों पार्श्व प्रतिक्रिया देखा घटना को नहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन चिंता प्रकट करथिला। एणिके प्रेस्क्रिप्शन न देखाइले कप सिरप मिलबनी। नियम को कड़ाकड़ी करुछंती सरकार। लोकों स्वास्थ्य सुरक्षा को दृष्टि रखी नियम कड़ाकड़ी करा जाउछि। ड्रग्स नियम 1945 संशोधन आने को सरकार प्रस्ताव रखुंट। नुआ बिल को सरकार ड्रग्स संशोधन नियम 2025 भाव उपस्थापन करेंगे। ड्रग्स नियम 1945 13 अधीन एंट्री संख्या 7 रु सिरप शब्द को हटाजिब। नियम लागू पर औषध दुकान और अबाधे कप सिरप बिक्री हेबनी। तमिलनाडुर कप सिरप कोल्ड ड्रिंक सेवन कर बहु शिशुंकर मृत्यु होता जहां WHO क्षमा प्रकाश करथिले।